तो हेलो फ्रेंड, तो सबसे पहले जो मेरे आदरणीय दर्शक हैं उनको मेरा नमस्ते। तो स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल पहाड़ी हूँ मैं सुनीता मनवाल में। तो फ्रेंड्स, मेरा नाम है सुनीता मनवाल और स्वागत है आपका मेरे एक और नए ब्लॉग में। तो फ्रेंड्स, आज हम आ रखे हैं नया गांव। जो मेरी सबसे बड़ी सिस्टर है उसकी लड़की की शादी में आ रखे हैं। तो ये देखिए, बारिश का मौसम है, तो ऐसे ही बारिश में बहुत मुश्किल हो रहा है। तो विवाह कार्यक्रम जो भी होता है वो करना बहुत मुश्किल हो रहा है। ये बारिश देख रहे हैं आप, और जो पहाड़ है उन पे बर्फबारी हो रही है। और ये आप लोग विश्वास नहीं करोगे, लेकिन मेरी छोटी उम्र में, इतनी छोटी उम्र है मेरी, और नाती भी हो गया। ये देखो मेरा नाती दादी बन गई। हेलो, मैं दादी बन गई बस सच में। और इतनी खुशी हो रही है मुझे मेरा नाती मुझे देखकर रो रहा। ये देख, इधर देख, काना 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 इधर देखना, काना आजा। तो ये मेरा नाती है। इतनी छोटी उम्र में बहुत ही खुशी हो रही दादी बनने का। बहुत ही सौभाग्य प्राप्त होता है। इतनी छोटी उम्र में मैं दादी बन गई।
यो छोड़ो लड़ जाएंगे में लड़ जाओ क्या है जब से मैं तो नहीं पता नीचे ब्राइटनेस बराबर कैमरे रुमाली करी जालो दिमाग साफ कर थोड़ा थोड़ा चीज मान रहे हैं कि भाई यार तो भी साफ कर ईशान के लिए ना रे अब ना ब्राजील